तो उन्होंने सीधा कहा कि ईश्वर भी ये काम कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट को इस काम की क्या जरूरत है, और क्या आदेश लेना भगवान की मूर्ति को ठीक करने का सुप्रीम कोर्ट आदेश दे तो हो सकता, मुझे मेरी नज़र में तो भगवान की भी अवहेलना हो जाएगी। यानी भगवान की मूर्ति के लिए कोई सुप्रीम कोर्ट का एक मनुष्य आदेश करे तो भगवान की अवहेलना है। मैं तो कहूँगा कि तो सीजेआई साहब ने तो ये उनका सम्मान ही किया कि वो सर्वशक्तिमान है, हम कहाँ उनको रिपेयर कर सकते हैं, कहाँ उनके उसमें आदेश दे सकते हैं। वो तो सर्वशक्तिमान है, अपनी मूर्ति को स्वयंभू है, खुद रिपेयर कर ले। तो ये बात तो उनके लगता है मुझे पक्ष में थी, पर ये बात उनको नागवार लगी, क्योंकि उनको लगा कि बात तो चैलेंज की बात हो गई है। और चैलेंज की बात तो फिर उन्हें बुद्ध काल की बात याद आ गई।